देख रहा है बे, साला ऐसे खर्राटा ले रहा है जैसे कि पूरा डीजे ही निकल गया। हर सेकंड अलग अलग बीट दे रहा है। डीजे नहीं भाई, लग रहा है पूरा घोड़ा ही निकल गया है। साला कैसे हिनहिना रहा है एकदम। मुझे तो लगता है कि 10 कुंभकर्ण मरे होंगे तब साला पैदा हुआ होगा। रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। क्या किया जाए इसका? इसको उठा के भाई साइड कर दें क्या? लेकिन इसका आवाज तो बंद नहीं होगा ना। चल इसको छत जगाते हैं तो। अरे चुप हो जा साले, सोने दे। चल भाई, लगता है अब नहीं करेगा आवाज, सो जा। सोते हैं। ये साला नहीं मानेगा ये। एक आइडिया है मेरे पास। चल करते हैं। अब ठीक है साला, टेप लगा दी, अब चैन की नींद सो जाएंगे। सो जा। सो जा भाई। अरे साला, ऊपर पैक कर दिए तो नीचे से दे रहा है। नीचे भी कुछ लग जाता तो ठीक रहता। कहीं से तो हवा निकलना चाहिए ना भाई। सही कह रहा, नहीं फट जाएगा दोबारा तरह।